Hi everyone, I am Meghaa Goel from Divinesoulss. Finally, I'm live for the workshop, How Much Do You Love Yourself? So join in, guys. Hi, Jyoti ji. Do share the live video. Hi Anju ji, hi Ritu, hi Kavita. We will talk about today we will talk about for ourselves, how much we love ourselves. So share this video right now. Hi Jyoti, thank you. In the meanwhile, I am also sharing it. Hi Anisha, please share the live video right now and we will start in a few minutes. Let other people join in. And you can grab a pen and paper in meanwhile. Hi Barkha. So how's everyone doing? How was the Dashera? So first of all, before starting this topic, I want to ask, do you guys really love yourself? If yes, write yes. If no, write no. But be truth to yourself. Be true to yourself. Do you guys really love yourself? I'm good, Barkha. Thank you. So my question, do you guys really love yourself? Very nice work. I truly said no. Waiting for more answers to come. And Barkha, write down, take a pen and paper and write down 10 points about yourself. We will discuss it and it will help you to know how you can love yourself, how one should love himself or herself. So take a pen and paper and write down 10 points about yourself. Okay, Anisha said yes, that's great. So I want to hear from Barkha, I want to hear from Anisha, 10 points about yourself. You can write down here, you can write down on a paper pen pe likh ke apna paper pe, fir you can share it here. And when I say loving yourself, it means a deep appreciation about yourself.
how much in a daily basis you appreciate yourself. Hi, Meenakshi. And share the live video right now, please. So, what do you mean by I ask you write down 10 points about yourself and a deep appreciation about yourself in daily basis, how you love yourself, what you do to love yourself. Hi, Harpreet. Hi, Sonuchi. And due to this modern era, I don't think ki most of the people love themselves. Kisi ko weight se problem hai, kisi ko job se problem hai, kisi ko promotion se problem hai, kisi ko ye problem hai ki main sundar nahi dikhti, I don't have boyfriend. Right? So, agar ye sab problem hai, it means you don't love yourself. Barkha has written pointers as into why I don't love myself or what I don't love about my, Barkha, in 10 points you have to write about yourself ki how you appreciate yourself in a daily basis. Great, Meenakshi. Meenakshi wrote, I love myself because I'm a positive person. So Meenakshi, on a daily basis, you are a positive person or sometimes you remain positive? Hi, Simpy. So if I say ki mota, main moti hoon and mujhe achha nahi lagta. So That is again, you're not loving yourself. If you are comparing yourself with someone, you are not loving yourself. If you are aap kisi bhi cheez ko leke pareshan ho, it means you are not loving yourself. Agar aap apne aap se pyar karoge, so everything will be fall right in your place. As we say, the energy we create, that energy we attract. So if we start loving ourselves, pehle hum apne aap se pyar karna shuru karenge, to automatically hamari surrounding mein love aayega and hame mushkile hi nahi aayengi apni zindagi mein. Kyunki hum wo energy hi create, hum love ki energy create kar rahe hain. So Barkha ne likha hai ki wait. That's the point I covered. कि आजकल weight को लेके बहुत issue है. मैं मोटी हूँ इसलिए मैं सुंदर नहीं हूँ. See, सिर्फ एक externally सुंदर होना is not a सुंदरता. If your heart is beautiful, right? If your inner child is beautiful, you are beautiful. Looks doesn't matter at all. हाथ की पांचों उंगलियां एक बराबर नहीं है, एक छोटी है, एक उससे बड़ी है, right? But वो सारी एक है. हम ये नहीं कहते, ये छोटी उंगली ये नहीं कहती मैं छोटी हूँ तो मैं अच्छी नहीं दिख रही. अगर कोई भी आपका बॉडी पार्ट एक खराब हो जाए तो उसके बिना आप बेकार हैं. राइट right? उसी तरीके से अगर आप अपने आप को ये कहो कि मेरा वेट बहुत ज्यादा है और मैं सुंदर नहीं दिख रही, दिस इज नॉट अ पॉइंट. Meenakshi, आई ट्राई टू स्टे पॉजिटिव एवरी टाइम एंड ऑल्सो ग्रेट Meenakshi, दैट्स रियली ग्रेट. Barkha, वेट, लुक्स, हेल्थ इश्यूज, अटेंशन बाय माई पार्टनर, इमोशनली बींग डिपेंडेंट, ट्रबल डिसीजन मेकिंग. भावना, दैट्स द थिंग. और दीज आर द पॉइंट्स जो आजकल एवरीवन इज सफरिंग विद. अगर आप मोटे हो तो हो,
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लुक से कोई फर्क नहीं पड़ता. इफ यू एक्सप्रेस योर सेल्फ ब्यूटिफुली, एक्सप्रेशन आई मीन फ्रॉम योर हार्ट, फ्रॉम योर माउथ, जो आप बोलते हैं वो अच्छा बोलो और दिल से अच्छे हो तो डेफिनेटली आप सुंदर हो. दैट्स व्हाई दिस टॉपिक इज हाउ मच डू यू लव योर सेल्फ. जब आप अपने आप से प्यार करोगे तभी दुनिया आपसे प्यार करेगी. अगर आप अपने आप से प्यार नहीं कर रहे तो दुनिया भी आपसे प्यार नहीं करेगी. इफ यू क्रिटिसाइज योर सेल्फ वर्ल्ड विल क्रिटिसाइज यू. शिफाली, बट मैम लाइफ इज बिकम सो कॉम्प्लिकेटेड. कौन बनाता है शिफाली? कॉम्प्लिकेटेड हम ही बनाते हैं, क्योंकि हमें परवाह है दूसरे की. हम लाइक यू कैन से हम उस एरा में हैं या उस सोसाइटी में हम हैं जहाँ पे हमें ये सिखाया गया हमेशा टू प्लीज अदर्स. एंड इन प्लीजिंग अदर्स वी फॉरगेट कि हम कौन हैं. हमें बचपन से ही यही सिखाया गया टू प्लीज अदर्स. फर्स्ट प्लीज योरसेल्फ आई विल से, देन प्लीज अदर्स. जब खुद खुश होंगे तो दूसरों का काम करोगे तो खुशी मिलेगी. अंदर तो मन में बुराइयां चल रही हैं और फिर भी आप सामने वाले का काम कर रहे हो, उसका कोई फायदा नहीं है. सो स्टार्ट लविंग योर सेल्फ फर्स्ट. वेट, लुक्स, ये सब सेकेंडरी चीजें हैं. एंड लाइफ को कॉम्प्लिकेट हम लोग बनाते हैं क्योंकि हमें फर्क पड़ता है. हमें फर्क पड़ता है कि सामने वाला क्या कहेगा. हमें फर्क पड़ रहा है कि अगर मैंने कोई मेरे घर में आया है या मेरी मदर इन लॉ है या मेरा बॉस है, अगर मैं उसको बोल दूंगी कि ये काम मुझसे नहीं होगा तो ही और शी विल जज मी. ये हमने थॉट फॉर्म क्रिएट किया अपने दिमाग में. मे बी अगर आप मुंह पे उनको बोलो, डायरेक्टली प्यार से उनको बोलो कि सी आज मेरे से ये काम नहीं हो रहा, क्या मैं कल कर सकता हूं या कर सकती हूं, बिल्कुल डेफिनेटली दे विल अंडरस्टैंड. लाइफ को कॉम्प्लिकेट हम लोग बनाते हैं. सो वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आई वॉन्ट टू से कि हम लोग बोल रहे हैं कि अगर मैं अगर आज के टॉपिक पे बात कर रही हूँ कि हाउ मच डू यू लव योर सेल्फ, और मैं आपको बोलूँ कि ओके नाउ यू हैव टू डू दिस थिंग्स रेगुलरली, एंड यू से कि मैम मुझसे तो हो ही नहीं रहा, तो अगर आज नहीं हुआ तो कल नहीं होगा, और कल नहीं हुआ तो जिंदगी भर नहीं होगा. सो चेंजेस खुद में खुद से करने हैं. आप जब किसी से गुस्सा हो सकते हो, राइट, आप जब ये एंगर फीलिंग ला सकते हो किसी के लिए, तो क्या आप एक लव फीलिंग नहीं ला सकते अपने लिए? क्या लव इज सो मच डिफिकल्ट? आई डोंट थिंक सो. शिफाली, एंड पॉइंट पे आके मैम काम नहीं होता. शिफाली, कौन सा काम नहीं होता? एंड अगर कोई पर्सनल है तो सी वी आर नॉट आई एम नॉट राइट डूइंग रीडिंग राइट नाउ. वी आर डिस्कसिंग कि हाउ टू लव योरसेल्फ. अगर इससे रिलेटेड है तो प्लीज टेल शिफाली. और अगर काम नहीं होता तो क्यों नहीं होता? इट मीन्स कि आप कहीं ना कहीं अपने आप की इच्छाएं मार रहे हो. इट मीन्स आप पूरे दिन में उतने खुश नहीं हो कि आप उस काम को एंड तक ले जाके पूरा कर सको. शिफाली, डेली आई ग्रेटिट्यूड टू गॉड. सी शिफाली, फॉर जॉब इफ इट्स पर्सनल प्लीज टेक एन अपॉइंटमेंट. एंड शिफाली यू रोट कि डेली यू ग्रेटिट्यूड टू गॉड, दैट इज रियली गुड.
बट ग्रैटिट्यूड तब काम करता है जब दिल से निकलता है. अगर आप ग्रैटिट्यूड गॉड को दिखा रहे होते तो आप ये पॉइंट नहीं लिखते कि मैम एंड के एंड तक काम नहीं होता. इट मींस आप हाफ वे में ग्रैटिट्यूड शो कर रहे हो. ग्रैटिट्यूड मींस टू सरेंडर योरसेल्फ. हाय नीलम जी. सो अगेन आई विल रिपीट फॉर वेट जॉब प्रमोशंस. मेरे को बॉयफ्रेंड नहीं मिल रहा. आई डोंट लुक गुड. वो मेरी नहीं सुनता या मैं मेरे को गुस्सा आता है. ऑल दिस थिंग्स आर बिकॉज यू आर नॉट हैप्पी फ्रॉम इनसाइड. दैट्स व्हाई दीज थिंग्स आर यू नो यू आर जस्ट वाइब्रेटिंग ऑन दीज थिंग्स. सेकेंडली स्टॉप प्लीजिंग अदर्स. स्टॉप कॉम्प्रोमाइजिंग उस लेवल तक जहां पे आपको अपनी इच्छाएं मारनी पड़े. नीलम आई लव माई सेल्फ. दिस इज द रीजन आई कीप माई सेल्फ हैप्पी एट एनी सिचुएशन. दैट्स ग्रेट नीलम. एंड इफ इट्स फ्रॉम हार्ट देन रियली गुड. और अगर आपने इस चीज को एक सिर्फ ये कहने के लिए कि मैं हर सिचुएशन में खुश हूं और अंदर से खुश नहीं हूं तो इस चीज का कोई फायदा नहीं है. अगर आप ट्रूली अंदर से खुश हो और ये बात लिख रहे हो देन इट इज रियली रियली गुड. सो आई रियली वॉन्ट कि आप लोग 10 पॉइंट्स अबाउट योरसेल्फ, डीप एप्रिशिएशन जो आप करते हैं ऑन अ डेली बेसिस, आप वो पेपर पे लिखें. देन यू विल कम टू नो कि रियली यू गाइज लव योरसेल्फ. डीप एप्रिसिएशन इन अ डेली बेसिस जो आप अपने लिए करते हैं. सी लव इज समथिंग वी कैन चूज इट ऑल. Sorry, love is something we can choose. It always a choice within us. So as I said, I have write down the point. As I have said, कि जैसे हम anger express करते हैं, जबकि love उससे ज़्यादा easy है express करना. So change your vibes and you will see कि how you will attract each and everything in a positive manner. So if I talk about कि हमें कैसे love अपने आप को प्यार करना चाहिए. सो कैन एनीवन टेल मी कि एवरीडे में हमें अपने आप को कैसे डीप एप्रिशिएशन हमको करनी चाहिए, हमें अपने आप को प्यार कैसे करना चाहिए, ट्रू ट्रू एप्रिशिएशन वाला प्यार. कैन एनीवन टेल मी. Prince, I'm not doing here a card reading session. So for this, you can take an appointment. For your query, you can take an appointment, Prince. So first point, in a daily basis, what you have to do, stop criticizing. Stop saying ki main moti hu. Stop saying ki main sundar nahi hu. Stop saying ki no one loves me. Stop criticizing yourself. Stop saying मेरा तो काम ही नहीं होता. जब आप ये सब चीजें बोल रहे हो आप यही एनर्जी क्रिएट करे चले जा रहे हो और वो वैसा होता जा रहा है. आप जो बोल रहे हो आपकी फ्रिक्वेंसी इतनी नेगेटिव में चल रही है कि आप नेगेटिव ही क्रिएट कर रहे हो. यही अगर आपकी फ्रिक्वेंसी पॉजिटिव में चलेगी, आई लव माई सेल्फ द वे आई एम, definitely the things will change. When you will start saying I love myself the way I am and you will see ki jab aap ye regular apne aap ko har cheez mein bolne lagoge, agar aapko lag raha hai ekdam se feel aata hai, see it's not easy, agar aapko ekdam se feel aa raha hai ki yaar
5-10 minutes के लिए या एक घंटे के लिए आप बहुत अच्छे हैप्पी मूड में हैं एंड सडनली कोई काम खराब हो जाता है. सो थॉट आएगा ही आएगा जो बोलेगा कि मेरा तो हर काम बिगड़ जाता है. उस थॉट को वहीं चेंज करके से कि आई एम केपेबल फॉर एवरीथिंग, राइट. सो स्टॉप क्रिटिसाइजिंग योरसेल्फ, जो कि हम इंडियंस में बहुत आदत है. हम इंडियंस में ये क्रिटिसाइजिंग की बहुत जबरदस्त आदत है. वी आर बॉर्न विद इट. एंड अपने से तो प्रॉब्लम है ही नहीं, सामने वाले से प्रॉब्लम है हमको. वो इतना रिच क्यों है, उसके पास ये कार क्यों है. हमें प्रॉब्लम अपने से नहीं है, हमें प्रॉब्लम दूसरों से है. हमें ये प्रॉब्लम नहीं है हम गरीब हैं, हमें ये प्रॉब्लम नहीं है हमारे पास पैसा नहीं है. हमें ये प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि हम सामने वाले से अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं. तो क्या हो गया इफ यू हैव ओनली 10,000 rupees, एंजॉय इट. बट नहीं, वो 10,000 भी आपको कम लगेंगे बिकॉज आप सामने वाले को देख रहे हो कि उसके पास 15,000 या 20,000 है, आपसे 5,000 rupees ज्यादा है. सो दैट्स द मेन प्रॉब्लम, कंपेयरिंग. स्टॉप कंपेयरिंग योर सेल्फ विद अदर्स. स्टॉप कंपेयरिंग योर सेल्फ कि मैं इतनी मोटी हूं, इतनी पतली. टेक एक्शंस. अगर मैं मोटी वो पतली तो गो जिम, गो फॉर जिम ना, डू एक्सरसाइज, डू योगा, ईट न्यूट्रिशन फूड्स. खाना अच्छा खाओ, हेल्दी खाओ. तो ऑफकोर्स आप भी उसके जितने पतले होंगे ही होंगे, ऑफकोर्स. स्टॉप, बट फर्स्ट ऑफ ऑल स्टॉप कंपेयरिंग योर सेल्फ. लव योर सेल्फ द वे यू आर. लव योर सेल्फ फ्रॉम योर आईज. डोंट लेट योर सेल्फ लव बाय अदर्स. दूसरों की नजर से अपने आप को प्यार नहीं करो, अपनी नजर से अपने आप को देखो एंड देन से हाय रितु जी. अगर आप अपने आप से प्यार नहीं कर सकते तो आप कुछ नहीं कर सकते. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सो स्टॉप कंपेयरिंग, स्टॉप क्रिटिसाइजिंग, लव योर सेल्फ फ्रॉम योर आईज. डोंट वेट फॉर अदर्स कि कोई आपकी तारीफ करेगा. वाई यू वॉन्ट अप्रूवल फ्रॉम अदर्स? दिस इज योर लाइफ, इट्स यू. आपको किसी के अप्रूवल की जरूरत नहीं है. सो थर्ड पॉइंट इज फॉरगिव योरसेल्फ. फॉरगिव योरसेल्फ. जो भी हम लोग चीजों को लेके बैठे रहते हैं, हमारे साथ पास्ट में जो हुआ हम उस चीज को लेके अभी तक चल रहे हैं. अगर हम पास्ट में, अगर हम एक छोटा सा एग्जांपल, अगर हम किसी चीज में फेल हो गए, राइट, तो हम उसको जिंदगी भर बोलते रहते हैं. जब हमारी जॉब चेंज हो गई या हमारा प्रमोशन रुक गया, हम उसको जिंदगी भर बोलते रहते हैं. तो फॉरगिव योर सेल्फ, लेट योर पास्ट बी पास्ट. उसको अपने साथ लेके मत चलो. कुछ अगर पास्ट में आपसे गलती हो गई, उसको लेके मत बैठो. उस चैप्टर को वहीं क्लोज करो एंड मूव ऑन. उसकी एनर्जी को वहीं क्लोज करो एंड मूव ऑन विद द पॉजिटिव एनर्जी. जो हो गया उसको हम बदल नहीं सकते. इन द सेम वे, अगर अभी तक आपको लगता है कि मैं मोटी हूँ और मैं सुंदर नहीं हूँ, तो राइट, तो अब हम इसको प्रेजेंट में कैसे करेंगे? आई एम ब्यूटिफुल द वे आई एम. I am capable for everything to do. So it's not tough, it's so much easy to do, but yes, you have to do it on a daily basis. You have to remind yourself. Negative thought aa raha hai, usko wahi rok do. See, hum logon ko pata chalta hai. So my next point is, don't scare yourself. By this I mean, ki hum jab isko practice mein laate hain ya kuch baat hoti hai डेली बेसिस में, तो हमारा माइंड जो है एकदम से नेगेटिव को पहले सोचने लगता है, राइट. सो यू, आई ऑलवेज से यू आर द बॉस ऑफ योर माइंड. योर माइंड इज नॉट अ बॉस ऑफ यू. हम बॉस है अपने माइंड के.
माइंड बॉस नहीं है। तो जैसे ही नेगेटिव आए उसको बोल दो हेलो साइड में हो जा और शट अप, मुझे पता है मुझे क्या करना है। सो इट्स अ वेरी गुड थिंग, ट्राई इट। कभी भी नेगेटिव आए उसको डांट के शांत कर दो दिमाग को एंड देन स्टार्ट थिंकिंग पॉजिटिव। जैसे ही आप पॉजिटिव हो गए आपको सॉल्यूशन मिलने शुरू हो जाएंगे लाइफ में। सो दिस इज द स्मॉल स्मॉल वे, द वे यू कैन लव योर सेल्फ एंड यू कैन मेक योर सराउंडिंग पॉजिटिव एंड यू विल अट्रैक्ट पॉजिटिव अपॉर्चुनिटीज इन योर लाइफ। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, बी जेंटल काइंड विद यू। सो बाय दिस आई मीन प्रेज योर सेल्फ। बाय दिस आई मीन कि पूरे दिन में आप कितनी बारी अपने आप को खुश शाबाशी देते हो। इफ आई टॉक अबाउट मदर्स, वो इतना काम करती हैं दिन भर में, बच्चों को संभालना, घर संभालना, इवन दे सम वर बी वर्किंग ऑल्सो, बट पूरे दिन में क्या कभी वो अपने आप को ऐसे पैट करके बोलती हैं वाओ आई हैव डन सो मच टुडे। सो स्टार्ट अप्रिशिएटिंग योर सेल्फ। अगर आपको आपने चाहे आज एक गिलास पानी का उठाया जो कि जिंदगी में कभी नहीं उठाया, ठीक है, आपने एक गिलास पानी का उठा के ले जाके किचन में रखा जो कि जिंदगी में कभी नहीं रखा, तो दिस इज अ न्यू थिंग। पैट योर सेल्फ, अपने आप को खुद अप्रिशिएट करो, यू डिड अ सच अ गुड थिंग, राइट। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट टाइम से पहले कंप्लीट कर लिया, डेडलाइन कल की थी बट यू हैव कंप्लीटेड दैट प्रोजेक्ट बिफोर, राइट, अपने आप को शाबाशी दो उस टाइम पे। पैट योर शोल्डर एंड से वाओ। सो प्रेज योर सेल्फ। नेक्स्ट पॉइंट इज पैम्परिंग योर सेल्फ। How do you guys pamper yourself in a daily basis? Can you write down? I'm not getting any message, let me see. So my next is how you guys pamper yourself in a daily basis. I'm not saying on a weekend. On a daily basis, how you guys pamper yourself? So here by pampering, I mean, again, exercise, yoga, listening music, right? Go to salon, take time for you. अगर आप अपना time सारा, if you say कि मेरे बच्चे आ जाते हैं और मेरे को time नहीं मिलता, ऐसा नहीं होता. You have to take a time. Ask your kids. This half an hour is for me. Tell them, this half an hour is for you. Is half an hour mein I will do whatever I want to do. You will not disturb me. Ek bari aap cheezon ko hold karna shuru karoge, तो डेफिनेटली चीज़ें आपकी तरह जैसा आप चाहते हो वो मोल्ड होने लगेंगी। क्योंकि मेरे को बहुत जने बोलते हैं टाइम ही नहीं मिलता, बच्चे आ जाते हैं, मदर इन लॉ है, फादर इन लॉ है, हमें टाइम ही नहीं मिलता। नो, यू हैव टू एक्सप्लेन देम, यू हैव टू से देम, सी आई ऑल्सो नीड अ हाफ एन आवर फॉर मी। बात करो, कम्युनिकेट करने से चीज़ें सॉल्व आउट होती हैं। मैं जब पूछती हूँ कि आपने एक बारी भी अपने लॉस को बोला कि यू नो यू नीड अ हाफ एन आवर फॉर यू, तो दे से नो। आपने अपने बच्चों को बोला, दे से नो। सो पैम्पर योरसेल्फ, टेक आउट द टाइम फॉर योरसेल्फ। इवन इफ यू आर वर्किंग ऑफिस में हो, बिल्कुल मिलते हैं, 20 मिनट्स भी मिलते हैं, उस 20 मिनट्स में आप अपने आप को प्रेज कर सकते हो, राइट। हाय रितु जी। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टू लव योर सेल्फ
truly and deeply with appreciation from heart is mirror work. And it works amazingly. Sabne suna hoga mirror work kya hota hai. Mirror work, as by the name you can know, mirror. So what you have to do, aap jitni bari bhi shisha dekh rahe ho, jitni bari bhi aap mirror dekh rahe ho, you have to look into your eyes and you have to say, I love myself. I am the best. I am the most beautiful person in this world. I am the most beautiful person in this earth. So mirror work is most important. In this mirror work, see yourself and ask for gift from yourself. आपने जो अपने आप को इतनी तकलीफ दे रखी है, इतना आप अपने आप पे, अपने आप को क्रिटिसाइज कर रहे हो, अपने आप को जो 24 आवर्स आपका दिमाग माइंड कुछ ना कुछ सोचता रहता है, अपने आप को मिरर में देखो एंड आस्क फॉरगिवनेस. से आई एम सो सॉरी दैट आई एम सो मच हार्श ऑन यू. आई एम सो सॉरी दैट आई डिडंट रिस्पेक्ट यू. यू हैव टू लुक इनटू योर आईज एंड देन यू हैव टू praise yourself and then you have to forgive yourself. It's a most important thing in a daily basis. You know, each one have to follow this. Oh, that's great, Rituji. That's really great. Jin jin ne meri pehli workshops kar rakhi hai ya jo jo mujhse pehle mile hue hain, definitely I know they are following this mirror work, because this mirror technique main sabko bolti hu karne ke liye. It's a beautiful, beautiful thing to do. So start loving yourself. अपने आप को प्यार करना इतना मुश्किल नहीं है. हम जब अपने बच्चों को, हम जब अपने पेरेंट्स को, हम जब अपने पार्टनर्स को, इवन हम जब अपने पेट्स को प्यार कर सकते हैं, तो हम लोग अपने आप को प्यार क्यों नहीं कर सकते? Why it's so difficult to love ourselves? क्योंकि हम लोग अपने आप को टाइम ही नहीं दे रहे हैं. हम अपने आप को एक मशीन की तरह लेके चलते चले जा रहे हैं. वी आर जस्ट वर्किंग एज अ मशीन. वी हैव फॉरगॉट दैट वी आर आल्सो ह्यूमन एंड यू डोंट नीड एनीवन टू अप्रिशिएट यू. आपकी कोई इतनी अच्छी तारीफ नहीं करेगा जितनी आप अपनी खुद की तारीफ कर सकते हो. सामने वाला आपके मुंह पे आपकी क्या तारीफ कर रहा है, सच्ची कर रहा है या इज जस्ट यू नो, आपको नहीं पता वो चीज. यस अनामिका, आपको नहीं पता सब सामने वाला आपकी तारीफ सच्ची कर रहा है या झूठी कर रहा है. यू आर दी वन जो आप अपने आप को प्यार कर सकते हो. सामने वाला आपको वो रिस्पेक्ट भी नहीं दे सकता जो रिस्पेक्ट आपकी खुद की है. And when you will start loving yourself, when you will start respecting yourself, the energy will be like all over around you is loving, kindness, respect. So aap wahi attract karoge aur aap dekhoge ki everything, you know, kitni smoothly solve hoti chali ja rahi hai. Hurdles aati hain life mein aur hurdles aati rahengi. Agar hurdles aani band ho jaye life mein to life kis cheez ki? फिर हमारा सोल पर्पस ही क्या है? हम यही सब चीजें सीखने आए हैं. अगर ये सब खत्म हो गया तो फिर तो एंड है, नेक्स्ट लाइफ में चले जाएंगे. हर्डल्स आएंगी बट हमें उसका उससे निकलना कैसे है, दैट्स द पॉइंट. डिप्रेशन, सुसाइड, ये सब नहीं है सॉल्यूशन. Hi Dipita, hi Neelam. Thank you Neelam. And negative thoughts को control करना भी हमारे हाथ में. Negative thought जैसे ही आए, just say hello Bob, side में हो जा, बहुत सुन लिया तेरा, अब तू मेरी सुन. And जब आप अपने mind को ये बोलोगे ना, वो बेचारा शांत होकर बैठ जाएगा. And then you will see कि अच्छा चीजें कैसे एकदम से solve होती चली जा रही है, क्योंकि दिमाग positive में change हो गया. So any queries?
वी आर ऑलवेज इन्वॉल्व इन प्रॉब्लम हाउ टू लव आवर सेल्फ. अनामिका स्टार्टिंग से वीडियो देखो, यू विल गेट द आंसर्स. एनी क्वेरीज? एंड आई होप यू गाइज आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो, जो अभी देख रहे हैं एंड जो आगे देखेंगे, यू गाइज विल डेफिनेटली स्टार्ट लविंग योर सेल्फ. एज आई विल रिपीट, आज नहीं प्यार किया तो कल भी नहीं कर पाओगे अपने से, और जिंदगी भर भी नहीं कर पाओगे. सो स्टार्ट फ्रॉम टूडे, स्टार्ट फ्रॉम राइट नाउ, स्टार्ट लविंग योर सेल्फ विद डीप डीप एप्रिसिएशन. And in class, I want to say I have started a meditation, on online meditation. I am starting from 12th of November, and it's a very nominal charge for this meditation. That will be 500. ये भी चार्ज मैंने पहले I was taking a free meditation. I was taking free meditation. मैंने पूरा एक महीना लिया online, but जब free होता है तो no one, you know, कोई इतना टाइम नहीं देता है. ओनली फ्यू पीपल शोड अप लाइक 1, 2, 1, 2. सो आई थॉट टू कीप अ नॉमिनल प्राइस फॉर 500 पर मंथ, सो दैट वो एक 500 रुपीज भी आएंगे तो दैट विल, यू नो, मेरे पैसे गए हुए हैं, आई हैव टू डू अ मेडिटेशन. वो माइंड थॉट वो हो जाता है. सो गाइज ज्वाइन दिस मेडिटेशन. आई एम स्टार्टिंग फ्रॉम 12th November. And before that, you can enroll it. It will be for 500 per month. Shefali, thank you so much. You're welcome, Shefali. You're welcome. Neelam. That's great, Neelam. That's great. Anamika ji, I'm always there. Jitna I can give, I will. और जितना मुझे आप लोगों से मिलता है, दैट्स गिव मी बूस्ट अप इन माय वर्क. ओ कांग्रेचुलेशन दीपिता, एंड प्लीज दीपिता बी पॉजिटिव थ्रू आउट योर प्रेगनेंसी. एज दीपिता रोट, हेलो मैम, आई एम एक्सपेक्टिंग अ बेबी. दिस इज द ब्यूटिफुल फेस विच मी गोइंग थ्रू राइट नाउ. इन दिस ऑल्सो आई वॉन्ट टू से, जब प्रेगनेंसी होती है उस टाइम पे जब वॉमिटिंग का फेज आता है ना, वो वॉमिटिंग के फेज पे मदर्स कहना स्टार्ट हो जाती है, मतलब एज यू विल से कब ओवर होगा, ये वॉमिटिंग का पीरियड कब ओवर होगा. गाइज एंजॉय दिस पीरियड, क्योंकि जो थॉट फॉर्म हम सोच रहे हैं वो थॉट फॉर्म हमारा बेबी सुन रहा है. जो हम बोल रहे हैं वो भी हमारा बेबी सुन रहा है. तो उसको ये रियलाइज मत होने दो कि उसके कारण आपको परेशानी हो रही है. Are you getting my point? So, Dipita, blessings for your baby and congratulations so much. And be positive throughout your pregnancy. That is the most, most important thing. Enjoy each and everything. Enjoy vomitings, enjoying back pain. I'll say enjoy everything. So guys, do join the meditation also. It's starting from 12th November. And yes, that's it for today. I'll see you maybe tomorrow with a new topic. And please share the video. You're welcome, Dipita. You're welcome. Okay. Atma Namaste, everyone. And angels love for everyone.